अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। बदलते मौसम में बच्चों बड़ों सभी को सर्दी खांसी जुकाम होना लाजमी है। ये होममेड मेडिसिन है जो हर उस माँ के लिए है जिनके बच्चे कड़वे दवाई नहीं खाना चाहते हैं। तो ये रेसिपी हर उस माँ को शेयर करें। वेलकम बैक टू अतरंगी किचन। तो नारंगी के ऊपर वाले पार्ट को हम हल्का सा कट कर लेंगे ऊपर से। तो ये कैप की तरह मैंने निकाल दिया है। अब इसमें हल्का सा छेद करेंगे, ध्यान रहे कि ये आर पार ना हो जाए। गैस का फ्लेम लो करके हम ये नारंगी को डालेंगे इसके ऊपर। फ्लेम बिल्कुल लो रहना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच, एक चौथाई काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा सा अदरक है, पीस का अदरक का, इसे हम ग्रेट कर देंगे। आप चाहें तो अदरक का रस भी डाल सकते हैं इस पर। इसे स्पून की मदद से इसे हल्का सा मिक्स करके इसे अंदर की तरफ इंसर्ट करेंगे। इसके ऊपर कैप रख देंगे हम ऑरेंज का और इसे सिकने देंगे लो फ्लेम पर। इसे लो फ्लेम पर सिकने के बाद ये देखें 5 मिनट लगा है। अब फ्लेम ऑफ कर देंगे हम। अच्छी तरह सिक गया है। अब हम इसे केयरफुली इसे उतार लेंगे। आपको दिख रहा होगा ये गर्म है, भाप आ रहा है। इसे हम ठंडा होने देंगे। नारंगी ठंडा होने के बाद इसे हम निचोड़ लेंगे अच्छी तरह। नारंगी के बीज को हम डिस्कार्ड कर देंगे और इसमें 1 टेबलस्पून शहद डालेंगे। इसे करेंगे हम अच्छी तरह मिक्स और इसे अब हम सुबह नाश्ते में 1 चम्मच लेंगे और रात को खाने के बाद 1 चम्मच लेंगे। इस देसी मेडिसिन का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। घर में छोटे बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, सबके लिए सर्दी खांसी जुकाम का बेस्ट होममेड रेमेडी है। लाइक और सब्सक्राइब का बटन ठोके। थैंक यू फॉर वॉचिंग।